अस्सलाम वालेकुम। आज जो है ईशान फातिमा की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हुई हुई थी। उसको बहुत ज़्यादा कफ़ लगी हुई थी। तो हम लोग उसको लेके आए हैं डॉक्टर के पास और ये जो है अपनी बाबा के गोद में बैठी हुई है। डॉक्टर के पास से होके आ गई है। पर्ची इसकी जो बन चुकी है, प्रिस्क्रिप्शन इसकी तैयार है और डॉक्टर ने इसको रोई नहीं है। शुरू-शुरू में तो बहुत ज़्यादा रोती थी। फिलहाल अब रोना स्टार्ट इसका हुआ है। जब इसको पता लगा है कि घर मेरे जाना सब है। कुछ अलग है, इंजेक्शन अभी फ़िलहाल घर इंजेक्शन जाना इसको नहीं लगने वाला। घर तो नहीं है। इसको सिरप के साथ-साथ इसको नेबुलाइज़ करने को भी डॉक्टर ने कहा था और ये मान ही नहीं रही थी किसी की गोद में जाने के। सिर्फ़ बाबा की गोद में बैठ के तो इसने रूम में आके थोड़ी सी आधे घंटे के लिए नेबुलाइज़ इसको कराया तो इसकी तबीयत थोड़ी-सी बेहतर हुई है। मगर ये है कि मुसलसल डरी हुई थी। तो बच्चों को आजकल मौसम ऐसा ख़राब हो रहा है, सर्दी, गर्मी, धूप वगैरह, तो पता ही नहीं लगता कि कब उनको ठंड लग गई है। नज़ला ज़ुकाम तो नहीं था इसको, बुखार भी नहीं था सच, मगर खांसी इसकी रुक नहीं रही थी। तो सिरप इसको दिया है, नेबुलाइज़ किया है। नेबुलाइज़ सिर्फ एक ही दफ़ा मैं ज़्यादा करके डॉक्टर रिकमेंड भी करते हैं तो मैं करती नहीं हूँ बहुत ज़्यादा। 1-2 दफ़ा करके तबीयत बेहतर हो जाती है तो दवाइयाँ ज़्यादा दे दो तो बेहतर है। वरना बच्चों को जो है वो बहुत ज़्यादा आदत हो जाती है फिर जब भी दोबारा कभी तबीयत ख़राब होगी जब तक नेबुलाइज़ आप नहीं करेंगे तब तक इनकी तबीयत नहीं ठीक होगी। तो शुक्र है बाबा के पास बैठी हुई है ये अपने और आराम से वरना मेरे पास होती सो रही थी, करवा रही थी। अब इसकी ज़िद ये है कि जैसे ही हम लोग निकले क्लिनिक से तो उसने कहा कि मुझे जंपिंग पे जाना है और प्ले एरिया में जाना है। तो ज़ाहिर-सी बात है थोड़ी बीमार भी थी, चिड़चिड़ी भी हो रही थी तो उसके पापा इसको लेके आए इसको यहाँ पे। तो बड़ा इसने थोड़ा-सा खेली-शेली है तो उसको अब मूड थोड़ा इसका बेहतर हुआ है, थोड़ी-सी तबीयत इसकी थोड़ी बेहतर हुई है। खुद मुझे भी देख के थोड़ा-सा इत्मीनान हुआ है, चलो काफ़ी देर से रो रही थी, तो इसको खुश देख के आप कोई भी पेरेंट्स हो, बच्चों को बस खुशी देखना चाहते हैं। अल्लाह पाक हम सबके बच्चों को महफूज़ रखे हर बुरी नज़र से और बीमारी से भी। मगर ये है कि बच्चों में तो सर्दी गर्मी तो लगी ही रहती है, उनका बीमार रहते हैं। तो उसने बड़ा-सा एन्जॉय किया यहाँ पे आके, इसका मूड थोड़ा बेहतर हुआ और थोड़ा-सा ध्यान भी इसका कसम हट गया तबीयत से कि मेरी तबीयत ख़राब है। तो इसको ये है कि सिरप तो डॉक्टर ने लिख के दिए थे, इंजेक्शन जो है नहीं लगा क्योंकि ज़्यादा तबीयत इसकी ज़्यादा नहीं ख़राब थी, बस मुसलसल खाँसी हो रही थी। तो गर्मी का मौसम भी है, तो पता ही नहीं लगता कब पिंडी का तो मौसम ऐसा ही होता है पिंडी इस्लामाबाद का कि एकदम अगर तेज़ शदीद गर्मी हो रही थी ना शाम को ठंड हो जाती है। मतलब ठंड के भी क्या होना बल्कि बच्चों के लिए तो वो ठंडी होती है, मतलब मौसम अच्छा हो जाता है, हवा चलती है, बारिश भी एकदम से हो जाती है। ये जी इब्राहिम साहब हैं, इनके छोटे भाई और ये अंदर जाने को तैयार तो नहीं थे अंदर खेलने को, मगर ये है कि इन्होंने मैंने इसको ज़बरदस्ती अंदर डाला तो थोड़ा-सा राज़ी हुई कि किनारे पे खड़े हुए होकर मुझे कहे जा रहे हैं कि मम्मा बॉल मुझे पकड़ाओ तो मैं इसको थ्रो करूँगा। तो मैं एक-एक बॉल उठा के इसको थ्रो करे जा रही हूँ। और डॉक्टर के पास जब इशान फातिमा को हम लेके गए तो इन्होंने देख लिया कि आपी जो है वो अंकल के पास बैठी है तो इन्होंने रोना शुरू कर दिया कि आपी को अंकल मार रहे हैं। वो थोड़ा माशाल्लाह बड़ी हो गई है, 3.5 साल की है तो उसको थोड़ी समझ हो गई है कि डॉक्टर अंकल मारते नहीं हैं, प्यार करते हैं, मेडिसिन देते हैं जब तबीयत बेहतर होती है। जी ये अभी छोटा है तो ये थोड़ी बहुत समझ होती है। यही बॉल आपकी सब देखिए मेरे बॉलों में मिक्स बच्चे कर दो, मेरे बॉलों में मिक्स कर दो सारी। बहरहाल तो फिर इनका भी मूड थोड़ा ऑफ है। शुक्र है अब यहाँ आके इनको भी हम थोड़ा-सा अपना घुमाया फिराया तो इनका मूड थोड़ा बेहतर हुआ। विशाल तो नहीं रो किसी रही। भी राइड में नहीं बैठना, कहीं जंपिंग में नहीं जाना, यहाँ बस बॉल देख के इनका थोड़ा दिल लग जाए तो बॉल लेके मैं साथ-साथ खेलता रहूँ। तो बस मम्मा एक बॉल, मम्मा दूसरी बॉल। आपको भी मैं मशवरा दूँगी बच्चे बीमार-शिमार हों तो थोड़ा-सा ज़रा-सा भी उनकी तबीयत बेहतर हो, चलने-फिरने के काबिल हो तो उनका मूड फ्रेश करने के लिए आप उनको बाहर ले जाएँ, उनका ध्यान बढ़ जाता है, उनका बीमारी से भी और अच्छा उनका मूड फ्रेश हो जाता है। हम लोगों का खुद भी पेरेंट्स खुद भी जब देखते हैं बच्चे खेल-कूद रहे हैं, कभी-कभी तो अक्सर बीमार ज़्यादा होते हैं कि उनका खुद भी खेलने को दिल नहीं करता। मगर ये है कि बाहर ध्यान बटाने के लिए लेके जाएँ, तो बच्चों का मूड बहुत अच्छा हो जाता है। अपने
इब्राहिम आ रहा है जंपिंग पे, इशाल तो चली गई है जंपिंग पे, उसको हो गया था कि बस अब मैं अब जंपिंग करूँगी, पापा मुझे ले गए, इसी बात में माशाल्लाह बहुत खुश थी। और इब्राहिम अभी बस आपको देख ही के खुश होता है ये।